हाँ मैं बस क्या कर रहा हूँ वीडियो तो बनती खड़ी है मतलब कसम है। इस साल की पहली बारिश हो रही है माशाल्लाह, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत इंजॉय कर रहे हैं हम लोग। तो आप जिस जिस पाकिस्तान के जिस जिस शहर में बारिश हो रही है वो कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। थैंक यू।